1 जब आप छींकते हैं तब आपका दिल 1 सेकंड के लिए रुक जाता है। इस समय आपके शरीर के सभी अंग एक साथ मिलकर छींक को तैयार करते हैं। 2 हाथी की सूंड में लगभग 40,000 मांसपेशियां होती हैं। मनुष्य के पूरे शरीर में कुल मांसपेशियों की संख्या उससे भी कम है, मात्र 639। 3 जापान में एक ऐसा रेस्तरां है जहां सिर्फ एक ग्राहक को खाना परोसा जाता है। हर दिन सिर्फ एक व्यक्ति ही खा सकता है। 4 तितलियां अपने पैरों से स्वाद लेती हैं। उनके पैरों में स्वाद लेने वाली कलियां होती हैं, जैसे हमारी जीभ में होती हैं। 5 अंतर समझने के लिए हमारा दिमाग हर सेकंड 11 मिलियन जानकारियों को प्रोसेस करता है, लेकिन हम सचेत रूप से सिर्फ 40 जानकारियों को समझ पाते हैं।